हमारी अफगानिस्तान से जंग छेड़ गई उसमें मौकफ हमारा दुरुस्त है चार दिन के स्पैन में सही हम हैं गलत वो हैं। ये यकीन के साथ है वो टी टी पी को सपोर्ट कर रहे हैं ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं हिंदुस्तान के करीब चले गए उन्होंने हमारे एहसानात फरामोश किए स्टेब्लिशमेंट के फौजी के वो तालिबान एक लीडर ना बचता अगर पाकिस्तानी फौज पनाह न देती नाइन अलेवन पर तो यहाँ तक तो ठीक है क्योंकि हम जंग जो छिड़ गई है इसमें हम इतमान से अगर ये तूल पकड़ती है तो हम एक अखलाकी इतमान के साथ इस जंग को लड़ेंगे इस जंग को सही मौक़ पर लड़ने के लिए हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत किस चीज की है वो ज़रूरत है अखलाक़ी इत्मीनान, अल्लाह पर भरोसा और अपने बस अपने ऊपर एतम कौमी एतम जंगें अगर दीनी हवाला निकाल भी दें तो जंगें कौमी एतम से लड़ी जाती हैं और दुश्मन से नफ़रत की हालत में नहीं लड़ी जाती वो जंगें नाकाम हो जाती हैं जो दुश्मन से नफ़रत की हालत में लड़ी जाती हैं क्योंकि नफ़रत जल्दबाज़ी करवाती है और मुल्कों और कौमों की जंगों में जल्दबाजी मोहलिक होती है तो क्या हम अपने ऊपर एतमाद रखते हुए और एक अखलाक़ी इतमान के साथ उनसे लड़ रहे हैं मेरा जवाब बिल्कुल नहीं वो उसके जैसे मैं कुछ अर्ज करता हूँ और मैं ही चाहता हूँ मैं इसको नशर करवाऊँ क्योंकि ये अब हमारे साथ बहुत ज़्यादा बुरा हो रहा है हम लोगों के साथ आपका वजीर दिफा है जंग में सबसे अहम पोस्ट वजीर दिफा की होती है यानी मौजूदा कल्चर में आपका वजीर दिफा अमरीकी मुहावरे में उन्हें धमकियाँ रहा है वो धमकियां जो बुश ने दी थीं, उन्हीं लफ्ज़ों को दोहरा रहा है कि हम तुम्हें पहाड़ पत्थरों का ज़माने पत्थर के ज़माने में ले जाएंगे ये ऐन वही जुमला था जो परवेज़ मुशर्रफ़ को कहा गया था कि हम तुम्हें पत्थर के ज़माने में धकेल देंगे हम तुम्हें पहाड़ों में तोरा बोरा में भागने पे मजबूर करेंगे तोरा बोरा अमरीकी फतह का इसतारा है तोरा बोरा अमरीकी अलाह में है जंगी अजिला में तो और फिर जिस रऊनत से ये बात कर रहा है वो तो लगता है जैसे इसमें कोई नस्ली तब है और जैसे ये अफ़गान वो वो लोग तो कर ही रहे हैं उनसे हमें शिकायत का भी हक नहीं क्योंकि हम चाहते हैं कि हम उनका मुंह तोड़ दें तो हम उनके अकवाल तो इसलिए उस वक्त तक सुनेंगे जब तक हम उनका मुंह नहीं तोड़ देते और ये करना हर मुसलमान कौम पर लाजिम और वाजिब है तो वो अलग रहा आप उनको अफगानों को बहसीत कौम गाली दे रहे हैं कि तुम अफ़गानों ने तुम अफ़गानों ने अब वो अकड़ रहे हैं कि हम सल्तनतों का कब्रिस्तान है अफ़गानिस्तान तो ये उनकी एक बड़क है वो हम भी एक वहम में रहते अब ये उनका एक कौमी प्राइड है जो चाहे गलत बुनियादों पर हो लेकिन कौमों का एक कौमी एक सर प्राइड होता है उसको नहीं हिट करना चाहिए ये करे तुम तो मकबरे से और ये कर देंगे वो कर देंगे तो मैं इस तरह के रवैये से जैसे शदीद इजहार नफ़रत करता हूँ और ये हमारे दरमियान रही सही दीनी और इस्लामी वदत के इम्कान को फना कर देगा ये आदमी यानी इम्कान तो हैं न बारल तालिबान एक जत्था हैं ये जत्था पूरे अफ़ग़ानिस्तान का नुमाइंदा नहीं है तो ये जत्था एक हुकूमत बन के बाद भी नहीं करता ये माफिया की तरह डील करता है चीज़ों को और इसको इस बात से कोई दिलचस्पी नहीं कि अफगानिस्तान की ईट से ईट पर जाए कोई इनको फ़र्क नहीं पड़ता तो ये अपने जत्थे होने को बरकरार रह रखना चाहते हैं और अपने खौफ को ताकत के हसूल के लिए कायम रखना चाहते हैं तो इन इनका इलाज वही है जो मतलब करामता बातिनियों वगैरह का किया गया था तो लेकिन ये कि वो वो जाने हम उनके ख़िलाफ़ हैं इतना कहना काफ़ी है वो जो कर रहे हैं हम उसके ख़िलाफ़ हैं वो जो झूठ बोल रहे हैं हम उसके शाहद हैं कि झूठ बोल रहे हैं तो वगैरह वगैरह तो वो तो अलग है कि बच्चों को जिन्होंने मारा हो उनसे जवाब नहीं पूछा जाता कि तुमने किस दलील पे बच्चों को मारा है तो उन्होंने है अफग़ानिस्तान से हदायत ले ले के वहाँ मारा गया है बच्चों को पेशावर स्कूल में तो उनसे तो हम पूछेंगे जाहिर ये दीन से दीन की तोहिन है अगर हम उनसे पूछेंगे इसका कोई शरी जवाब है तो इसका शरी जवाब पूछना भी खुद को शरीयत से निकाल देना है तो हमें उसमें नहीं हम प्लेयर हैटेड हैं लेकिन हमने जितना उनका साथ दिया उस साथ देने की वजह पे तो हमें कायम रहना चाहिए न वरना तो हम भी उनकी तरह हैं कि जो मौका परस्ती हमने भी की है उनके साथ तो वो हम उनका माजी में साथ देने पे शर्मिंदा ना हों इसलिए उनका ख़ात्मा करना चाहते हैं मैं अगर मुझसे कोई पूछे तो मैं कहूँगा मैं तालिबान अफ़गानिस्तान मौजूदा रिजीम का ख़ात्मा करना चाहता हूँ और दुआ करता हूँ कि किन को जलील कर इनको शिकस्त दो चार कर और इसमें पूरी जैसे दीनदारी अपनी महसूस करता हूँ लेकिन हमने मैंने पहले जो इनका साथ दिया था उस पर शर्मिंदा नहीं पहले ये साथ देने के लायक थे अब ये मौत को दावत दे रहे हैं जिसको इनकी इस ख्वाहिश को पूरा करना चाहिए तो वाज है नहीं बात तो ये होता है जैसे हमारी कौम को देखिए कि कोई कंसिस्टेंसी नहीं है कंसिस्टेंसी का मतलब है कि उनकी हिमायत भी की उन्हें पकड़वा भी दिया उनसे अमेरिका से मुकाबला भी करवाया और फिर अमेरिका के से पुर भी किया अमेरिका को अड्डे भी दिए तो उनकी शिकायतें बहुत ठीक हैं तो ना हिमायत तसलसल के साथ है ना मुखालफत तसलसल के साथ तो हमारे कौमी मौकफ़ में जिसमें मुआशरा ड्राइविंग सीट पे होता है उसमें कभी कोई तसलसल नहीं रहा यानी कि पचहत्तर बरस से ना हुकूमतों की पॉलिसीज में या मौाकफ़ में कोई तसलसल है ना माशरती मौकफ़ में कोई तसलसल है अफग़ानिस्तान के साथ जंग से बचना चाहिए एक दीनी खैर खाही के जज्बे से ज़ाहिर है और उसके अलावा हिकमत हिकमत का भी तकाजा है कि आप वो झेल ही नहीं सकते आप लोग बी एल ए पर और टी टी पी पर तो काबू पाने में नाकाम है अब मालूम जितने वो मारे जाते हैं उतने हमारे फौजी भी शहीद होते हैं मुझे ये फौज की स्किल पे पर है अमरीका में मार के दिखाएं फौजियों को ये दहशत पसंद तंजीमें या कुछ कहीं भी किसी बड़ी जगह पर तो ये दोनों क्यों एक मकदार एक तादाद में दोनों तरफ कैजुअल्टीज हो रही हैं तो इसका मतलब है कि ऑपरेशन करने वाली क़वत में कोई कमज़ोरी पाई जाती है हम अपनी फौज से ये मुतालबा करने का हक रखते हैं कि हमें तुम्हारी इन कामयाबियों से खौफ बढ़ता है उम्मीद नहीं क्योंकि तुम लोग ख़ुद भी उन्हीं जितने वो शहीद हो रहे हो अब अगर आपने वहाँ भी जंग छेड़ दी तो जो तूफ़ान आएगा क्योंकि आप उससे एक फ़ीसद ख़तरे से भी निमटने में ताहाल नाकाम है तो जब वो सौ फ़ीसद आ जाएगा तो तो ये सब मतलब देखना चाहिए लेकिन हमारा वजी दिफा अगर हमारी रियासत वाकई रियासत है तो वजी दिफा का बयान रियासती मौक़ है तो ये जिस तरह के बयान दे रहा है वो शर्मनाक हैं वो हमें ख़तरे में डालने वाले हैं और जो असल बात है कि ये हमारा अपने ऊपर एतमाद नहीं है एक पागल आदमी अमेरिका का सदर बन गया है उसने इनकी तारीफें कर दी जंग रुकवा दी और कुछ और भी कान में फूँक दिया होगा कि ये करो मैं पीछे हूँ तुम्हारे तो ये सब कुछ जो जश्न फतह बार बार फतह का जिक्र कर कर के गुस्सा दिलाया जा रहा है दुश्मनों को आपको अंदाज़ा नहीं कि आप किस आग से खेल रहे मतलब हर रोज़ वजीर आज़म और फला और वजीर सब वजीर सब जर्नल इस पे लगे हुए कि हमने हिंदुस्तान को इबरतनाक शिकस्त दी है तो ना करो इस तरह के जो गली के लड़कों की तरह जश्न फतह ना बनाओ जैसे मुआरह अपने आइडियल से और निजामी मरातब जो उसमें जारी होता है उससे परखा जाता है कि कितना इंसानी मुशरा है कि जहाँ गरीब आदमी किरदार वाला हो तो वो अमीर को नीचे बैठाएगा मतलब बड़ा आदमी अमीर को अब कहा जाता है ना वो बड़े लोग अमीर या ताकतवर लोग तो ये मुहावरा जिस सोसाइटी में बन जाए वो सोसाइटी इंसानी नहीं है तो दूसरा है रियासत की सतह पे ये कभी नहीं हो सकता कि मुआरा फ्लॉप हो रहा हो और रियासत मज़बूत हो ये तो हो सकता है कि रियासत पे कुछ गलत लोग काबिज़ हो गए हों लेकिन मुआशरा अपने आप को महफूज रखे ये हो सकता है तो हमारा तो दोनों तरफ से वो आग लगी हुई है आपका हर इदारा बदयानत है आपका हर इदारा इंसाफ का दुश्मन है आपकी अदालतें जितनी ऊंची अदालत है उतना ज़्यादा वो गैर मुनसिब है पहले से लिखे हुए फ़ैसले दिए जाते हैं उस पर साल दो साल लगा के वही फ़ैसला पढ़ा जाता है तो अब सूरत हाल ये है कि कोई भी इदारा हो वो सब के सब ताकत के गुलाम बन चुके हैं तो अगर रियासत के इदारे अपने ही मातहत किसी एक इदारे के जो रियासत में ताकत का नुमाइंदा हो अगर उससे इस हद तक मुतासर हो जाए यानी अपने मातहत इदारे से तो इसका मतलब है कि वो हमेशा तो फैली रियासत होगी एक हद होती है एक मतलब शिफिलापन कहते हैं उसे मतलब जिसको कहते हैं के वजीर आजम फील्ड मार्शल की खुशामद किया जा रहा है हर जगह वो भी जा रहे हैं ये खुश आमद और ट्रंप इनका मजाक उड़ा रहा है कि ये ग्रेट हैं और वो अजीम है आपका क्या कह रहे हो क्या दिल से कह रहा है वो मजाक उड़ा रहा है और ये वो जो मीरासीों की तरह खुश हैं भाई मेरी इज्जत पामाल हो रही है तुम पहले पाकिस्तान को बेइज्जत कर रहे हो अपनी इस मुसाहिबत और मीरासी और भाँटों के रवैये से तो मेरी इज्जत मुता हो रही तो मैं क्यों ना छोड़ मचाऊँ हमारी कोई हैसियत नहीं रह गई क्या अफगानिस्तान आपके लिए मुसीबत बन गया कोई सोच सकता था कि पाकिस्तान के आगे वो खड़ा हो सकेगा मेरी कोई सियासी वबस्तगी नहीं है मैं इस मुल्क में होने वाली हर इंस्टीट्यूशनल एक्टिविटी को फ्रॉड समझता हूँ वो इलेक्शन हो हुकूमत हो पार्लियामान हो ये सब फ्रॉड है तो मैं इसमें क्यों पढ़ूँ वोट को जो अच्छा लगता है आदमी उसको वोट दे आता हूँ जिसको मैं जानता हूँ बस कोई उम्मीद नहीं है किसी से ना सियासी विजन है ना आवाम में कोई एक इज्तमाही मकसूद से वालहाना ताल्लुक़ का जज्बा है इसमें सब लोग कम का कम इतना करें कि इतना क्या है कि हर एक के पुजारी हैं हम जितनी भयानक शख्सियत परस्ती हमारे पॉलिटिकल कल्चर में है वो मतलब मशरकों की नफ्सियात है ग़ैर मशरूत पाबंदी अपने लीडर की ये मशरकाना नफ्सियात है तो भाई लीडर है हम अब है लीडर है और हम उससे उसके कहने पे चलेंगे पॉलिसीज़ पे चलेंगे लेकिन अब ये कि वो दुनिया का सबसे बड़ा हमारे यहाँ हर चीज़ दुनिया की सबसे बड़ी होती है वो आया वो आलम इस्लाम को उसका लीडर मिल गया जिसको इस्लाम की अलिफ नहीं आती वो आलम इस्लाम का सबसे बड़ा लीडर बन गया वो है और उनका मंडेला तो इसके आगे कोई चीज़ ही नहीं है तो हर चीज़ सबसे बड़ी है नहीं बहुत तोहन का एहसास होता है तो अपनी तोहन के एहसास से निकलने की कोशिश करें सब लोग हम पपेट्स नहीं हैं वो वगैरह क्या है यहाँ हमारे यहाँ जमूरीत है आका मुंतखब करने की आज़ादी कि सब लोग आका मुंतखब करते हैं इसके अलावा जमूरीत हमारे क्या है? क्या हैसियत रखती है कोई इलेक्शन सिवाए एक के फेयर हुआ है इस मुल्क की तारीख में सिर्फ एक इलेक्शन फेयर हुआ है वो भी मतलब उसको भुगत लिया हमने या, या खान के जमाने तो हमें मतलब जाहिर ये कि ज़ाहिर ये इदारे हमारे हैं रियासत हमारी है हम रियासत के थोड़ी हैं रियासत हमारी सबॉर्डिनेशन में है इसके सब इदारे तो हम सब के एहतसाब का एक कानूनी और अखलाक़ी हक रखते हैं अगर आप जमहूर पाकिस्तान हैं तो जमहूरीत में हुकूमत सबॉर्डीनेट होती है सोसाइटी की तो हम हक़ रखते हैं कि भाई हमें तो ना जलील करो